ये है रॉयल इनफील्ड की इंजन मेटल पॉलिश है ये। आप इससे अपनी गाड़ी का अब मैं ये कवर है, ये कवर आप देख सकते हैं क्या हालत हो रही है इसकी। अभी ये पूरा मैं इससे साफ़ करके आपको दिखाऊंगा। और चलिए अब शुरू करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा ये कैसे इन्होंने साफ़ किया। देखिए हमने लगा दिया था पॉलिश रॉयल इनफील्ड वाली। अब देखेंगे कि इसका क्या रिज़ल्ट आता है। मैं पहली बार यूज़ कर रहा हूँ, देखते हैं इसका क्या रिज़ल्ट आता है। चमक गया जी कवर। अब आप देख लो क्या शाइनिंग आई है, देख सकते हैं आप। और पहले क्या हालत हो रही थी और अब देखिए पूरी बफिंग हो गई है इंजन की। तो देखिए आप टाइमिंग कवर वगैरह, शाइनिंग देखिए एकदम शीशा हो गया है।